ट्रेन से सफ़र करना अगर आपको भी पसंद है तो ये 3 नंबर अपने फ़ोन में ज़रूर सेव कर ले, बहुत काम की है। इस नंबर पर अगर आप अपना पीएनआर नंबर सेंड करते हैं तो आपको पीएनआर नंबर से रिलेटेड सारी जानकारी इस नंबर पर मिल जाती है, जैसे कि आपको कौन सी सीट अलॉट हुई है, आपकी ट्रेन कहाँ कहाँ पे रुकने वाली है, बाकी और भी बहुत कुछ। ट्रेन में अगर आपको भी बार बार भूख लग जाती है तो आप इस नंबर पर मैसेज करके खाना ऑर्डर कर सकते हैं और खाना आपकी सीट तक आती है। ट्रेन में अगर किसी को भी मेडिकल इमरजेंसी आ जाती है, अचानक से अगर किसी की तबीयत खराब हो जाती है तो 139 पर कॉल करके आप इसकी जानकारी दे सकते हैं। अगले स्टेशन आते आते आपको कोई ना कोई मेडिकल हेल्प जरूर मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।